व्यूअर्स, कैसे हैं आप। वेलकम बैक टू माय चैनल आयशाज़ फूड डायरी। आज मैं बनाऊंगी वाइट चिकन पुलाव, जिसमें इंग्रेडिएंट्स मैं आपको साथ साथ बता दूंगी। ये तकरीबन 2 प्याज हैं दरमियाने साइज़ के और 7 लहसुन लिया है मैंने, इसको काट लिया। मैं ऑयल डाल रही हूँ देचकी में। ऑयल जैसे गर्म हो जाएगा हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे, साथ ही लहसुन भी ऐड कर देंगे ताकि ये अच्छे से लाइट गोल्डन हो जाए। हमें आपको पता है वाइट चिकन पुलाव में जो प्याज होते हैं वो ज़्यादा ब्राउन नहीं होते, ठीक है। इसलिए मैंने लहसुन भी साथ ही ऐड कर दिया क्योंकि हमें इन दोनों का जो कलर है वो सेम चाहिए, इक्वल चाहिए, लाइट गोल्डन सा। अच्छे से इसको गोल्डन कर लेंगे, लाइट गोल्डन। इसका कलर डार्क तो होता नहीं है, लाइट कलर होता है, इसलिए हमें प्याज़ों को भी लाइट ही करना है, ठीक है जी। और अभी मैं इसमें ऐड करूँगी ज़ीरा, जो कि मेरे पास 1 टेबल स्पून है, ठीक है जी। ज़ीरा मैंने इसमें ऐड कर दिया, साबुत ज़ीरा है ये। वैसे तो ये बच्चों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त डिश है क्योंकि इसमें ज़्यादा स्पाइसेस नहीं है, बिल्कुल भी, बहुत ही कम स्पाइस है। हरी मिर्चें होंगी और बीच में ये देखें गोल्डन हो गया, लाइट गोल्डन। लहसुन भी साथ ही कलर चेंज हो गया और प्याज़ों का भी कलर चेंज हो गया हुआ है। इसमें मैं पानी इसलिए ऐड किया है ताकि जो प्याज है और लहसुन है अपना कलर थोड़ा सा छोड़ दें, क्योंकि हमें यहाँ पे इसकी कुकिंग स्टॉप कर देनी है प्याज़ों की, बस हमें यही कलर चाहिए, ठीक है ना। साथ ही इसमें 1 किलो चिकन है मेरे पास, जो कि मैंने ऐड कर दिया है। चिकन को हम अच्छे से कलर चेंज करेंगे, इसका भूनेंगे कलर चेंज होने तक। ज़्यादा स्पाइसी नहीं है, बच्चे आराम से खा सकते हैं, कोई इशू नहीं है। मेरे पास चावल थे अप्रॉक्सीमेटली 1 किलो से ऊपर है और मैंने इसमें 2 टेबल स्पून नमक ऐड किया। हरी मिर्चें मेरे पास थी 7 से 8, वो भी मैंने इसमें ऐड कर दी। इनको अच्छे से फ्राई करेंगे चिकन को। इसमें मैं टमाटर ऐड नहीं कर रही, ऑप्शनल है, अगर आप यूज़ करना चाहें तो ज़रूर यूज़ करें। मैं इसमें सिर्फ दही ऐड करूँगी, जो कि मेरे पास 1 कप है, जो बड़ा वाला मग होता है ना, वो वाला है जी। ये मैंने दही इसमें ऐड कर दिया और ये रिप्लेसमेंट है टमाटोज़ की। टमाटो नहीं डालूँगी मैं क्योंकि मैं इसमें दही डाल रही हूँ। ये भी वही काम करेगा जो टमाटर करते हैं। अच्छे से इसमें गल जाना चाहिए चिकन, क्योंकि हमने इसको भूनना है इसके अंदर। ज़्यादा स्पाइसेस नहीं होते इसमें। हरी मिर्चें जो सी ये जो लंबी वाली होती हैं, आपको पता है ज़्यादा स्पाइसी नहीं होती, तो बच्चों को मज़ा आएगा खाने में। इसको मैं अच्छे से भूनूंगी। मैंने इसमें काली मिर्च ऐड की है और ½ टी स्पून, बस ये 2 स्पाइसेस हैं इसके अंदर। एक सब्ज़ मिर्च है और काली मिर्च है, ये 2 चीज़ें मैंने ऐड की हैं, उसके अलावा कोई स्पाइस नहीं है। चलिए जी, मैंने इसमें चावल भी ऐड कर दिए जो कि मेरे पास 1 किलो से ऊपर थे, ठीक है। पानी में इसमें उतना ही ऐड करूँगी जिसमें ये मेरे जो चावल है ना डूब जाएं, ठीक है। उतना मैं इसमें अंदाजे से ही डालती हूँ पानी। पानी में इसमें इतना ही ऐड करूँगी जिसमें ये डूब जाएं चावल अच्छे से, यानी कि चावलों से 1 इंच ऊपर पानी होना चाहिए आपका, तब आपका बिल्कुल सही अंदाज़ा रहेगा इंशाल्लाह और सही पकेंगे। इसको मैंने ढक्कन लगा दिया है ताकि इसका पानी खुश्क हो जाए। ये देखिए पानी ड्राई हो गया और अब हम इसको दे देंगे दम। आप भी ऐसे ही पकाइएगा, अगर आपने स्पाइसेस कम रखनी है तो बिल्कुल जैसे मैंने बताया वैसे रखिएगा, बच्चे आराम से आपके खा लेंगे।
इसको मैं अप्रॉक्सीमेटली 15 मिनट्स का दम दूँगी, 10 मिनट का भी दे सकते हैं। 15 मिनट्स का दम दे के इसको आपके सामने डिश आउट करूँगी। ये देखिए ज़बरदस्त किस्म के चावल बने, ये देखिए। वाइट चिकन पुलाव है तो ये वाइट ही होना चाहिए, उसकी जो शक्ल है उसकी ऐसे ही होनी चाहिए। बिल्कुल तैयार है, डिश आउट मैंने कर लिया है। देखें सैलेड के साथ आप खाएं, अचार के साथ खाएं, रायते के साथ खाएं, बहुत मज़ा आएगा। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।